प्याज भी आ जाए। चार देगा उसमें प्याज होता, प्याज में आ जाए। ये लेके फिर करके देना पड़ेगा 200 रुपये। चलने दो। अच्छी है तो कोई दिक्कत नहीं, 10 ले लो, 200 रुपये रोको 3 महीने तक। चलने दो, कोई नहीं। गाड़ी होती तो बस ज्यादा इतनी गालियां पड़ती घर आके, पता चलती कि कितनी फोटो वो तो दूसरे की नाम की गाड़ी है, चलान का पता नहीं, इसलिए तो किसी की तो कबाड़ में ही जानी है ना, वो कहते हैं
भी चली जाती है 10,000 में उड़ाने बिना हेलमेट के। अभी ये आया पता कहाँ का थोड़ा पता नहीं कहाँ का हो गया था बिना हेलमेट के 2 बंदे। हर जगह एक जरा हाथ भाई मोर का मतलब कर लो यार, कर लो। एडिटिंग करेंगे यार। नहीं होती भाई आवाज की।
Thank you.